अगर आपकी कोई मनोकामना अधूरी है या आप जीवन में परेशानियों का सामना कर रही हैं, तो बटुक भैरव साधना आपकी मदद कर सकती है। यह साधना भगवान भैरव के बाल स्वरूप को समर्पित है, जो इच्छाओं की पूर्ति और कष्टों से मुक्ति दिलाते हैं। इस साधना के लिए अमावस्या की रात या भैरव अष्टमी का दिन सबसे शुभ होता है। ह्रीं बटुकाय आप दुद्धारणाय कुरु कुरु बटुकाय ह्रीं फट मंत्र का 108 बार जप करें और भगवान को सरसों के तेल, काले तिल और लड्डू का भोग अर्पित करें। साधना के बाद काले कुत्तों को भोजन कराना अत्यंत शुभ माना जाता है। सच्ची श्रद्धा और निष्ठा से की गई यह साधना आपके जीवन में चमत्कारी बदलाव ला सकती है।